हेलो एवरीवन, अगर आपको भी मेरी तरह गार्डनिंग पसंद है और आप भी न्यू प्लांट्स लगाना चाहते हैं लेकिन आपको प्रॉब्लम आती है कि आपके बीज जर्मिनेट नहीं होते हैं, तो उसके लिए आज मैं एक सॉल्यूशन लेकर आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं तरबूज और लौकी के बीज ले रही हूँ और ये मेथड सिर्फ हार्ड सीड्स के लिए है। आपको सीड्स को 5 से 6 घंटे के लिए पानी में डिप करके रखना है और आपको ऐसे 2 कपड़ों की ज़रूरत होगी। इसे आपको पानी में भिगोकर उसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देना है और उसके अंदर बीजों को रख देना है। बीजों के बीच में थोड़ी सी दूरी रखना है जिससे उनके रूट डेवलपमेंट में कोई प्रॉब्लम ना आए। तरबूज के बीजों को भी मैं इसी तरह रख रही हूँ और इनको रखने के लिए आपको एक कंटेनर की ज़रूरत होगी ताकि सीड्स में मॉइस्चर बना रहे। मैंने निविया की एक खाली डिब्बी को लिया है। इसमें मैं सीड्स को रखकर इन्हें एक ऐसे एरिया में रखूँगी जहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो। इसका रिजल्ट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी।